हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन विद मोटिवेशन एंड नेचर में। दोस्तों, हम आपके लिए लेके आए हैं एचएसएससी कल रख और ग्रुप डी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, हम आपको बता रहे हैं रिज़ल्ट के बारे में। दोस्तों, रिज़ल्ट के बारे में अपडेट है। रिज़ल्ट आपका रेडी हो चुका है, लगभग रेडी हो चुका है। आपका क्या, हमारा अभी साथ नहीं है, तो रिज़ल्ट आने की संभावना अभी कुछ बस 20-25 जून तक लगभग है। 20-25 जून तक लगभग रिज़ल्ट आ ही जाएगा। दोस्तों, आपका इंतज़ार। और ग्रुप डी वेटिंग शायद कल रख रिज़ल्ट के बाद ही लगेगी। पहले ग्रुप डी वेटिंग क्लियर नहीं होगी, शायद पहले कल रख रिज़ल्ट आएगा, उसके बाद हमारी ग्रुप डी की वेटिंग क्लियर होगी। दोस्तों, और इस चैनल पर एचएसएससी कल रख से रिलेटेड, एग्ज़ाम से रिलेटेड, रिजल्ट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन पाने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। दोस्तों, हम आपके लिए इन्फॉर्मेशन लेके आएंगे कल रख से रिलेटेड, किसी प्रकार के एग्ज़ाम से रिलेटेड, सिलेबस से रिलेटेड कोई भी दोस्तों, तो सहयोग करें। जय हिंद, जय भारत।